नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा एक नया वीडियो पे। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि अगर आपके कार पे एसी नहीं काम कर रहा हो तो वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है। उसके बगैर आप चल नहीं पाओगे। और हीटर की ज़रूरत आपको हमेशा पड़ती नहीं है दोस्तों। हीटर आप कभी कभी ऑन करते हैं, जो कि ठंड के समय में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। सो दोस्तों, फ़िलहाल हमारे कार पे हीटर हमारा काम ही नहीं कर रहा। उसका नॉब जो है वो पूरा फ्री है, काम ही नहीं करता है। सो दोस्तों, ये क्यों नहीं काम कर रहा है? ये दो ही रीज़न हो सकते हैं जो अगर आपका हीटर काम नहीं कर रहा है। एक तो अगर आपके हीटिंग कॉइल जो है वो चोक कर जाता है। चोक इसलिए करता है कि अगर आपके कूलेंट जो होते हैं कार पे, वो अगर आप लंबे समय तक अगर आप उसे चेंज नहीं करवाए हैं तो जिसके वजह से भी जो है आपके हीटिंग वाल्व जो है वो चोक कर जाते हैं। अंदर में जो जिसका कॉइल है वो चोक कर जाता है। और अगर एक और रीज़न है, जो अगर आपकी हीटिंग वाल्व है वो ख़राब हो जाता है लंबे समय तक ऑन नहीं होने के कारण। सो दोस्तों, आज हम जा रहे हैं फोर्ड की सर्विस सेंटर। दिखाना भी बहुत ज़रूरी है, ठंड का मौसम है, ठंड पड़ चुका है हमारे यहाँ पे। सो चलिए दोस्तों, आगे की वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं। यही है हीटर बल्ब ना, जैसे कि गाइस ये आप देख रहे हैं, यही हीटर बल्ब है। और एक तरफ से कूलिंग का है और एक तरफ से हीट का है। फिलहाल ये हीट हमारा काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से अभी हीट का जो भी है देखते हैं क्यों हीट हमारा गाड़ी पे नहीं कर रहा है। दूसरी से भी गाड़ी में ये मतलब आप ये कह रहे हैं कि मैनुअल रहता है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक दिया हुआ है, जब गर्म हो जाएगा खुलेगा, गर्म खुलेगा अंदर से। जैसे कि ये देख रहे गाइस, ये नया वाला फिट हो रहा है हमारा, और ये पुराना वाला जो है ये ख़राब हो चुका है। फिलहाल ये हमारा काम नहीं कर रहा है हीटर वाल्व, जिसकी वजह से हमें परेशानी हो रही है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये कूलिंग वाल्व चेंज होने के बाद जो है कूलेंट चेंज करवाना बहुत ही ज़रूरी है। तो जब भी आप ये कूलिंग वाल्व चेंज करें ठंडे के समय या जब भी ख़राब हो, तो आपका जो है ये कूलेंट ज़रूर चेंज करवाइएगा।
जैसे कि आप ये देख रहे हैं कूलेंट को पूरी तरह ड्रेन किया जा रहा है और इसे ड्रेन करने के बाद जो है फ्रेश कूलेंट हम डालेंगे आज। देखिए किस तरह से जो है ख़राब हो चुका है कूलेंट हमारा। गाइस जैसा कि आप ये देख रहे हैं इसे पूरी तरह क्लीन करने के लिए पानी भी डाला जा रहा है। पानी डाल के पूरी तरह से ड्रेन किया जाएगा। ये प्रॉपर तरीक़ा से ड्रेन किया जा रहा है, इसीलिए इसे पानी से वॉश किया जाता है।